सो गाइस, अगर आपके फ़ोन में ब्लूटूथ कनेक्ट होने के बाद भी आवाज़ नहीं आ रहा है तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करोगे, चलिए हम आपको बताते हैं। तो अगर आप इस तरीके से ब्लूटूथ ईयरबड्स कनेक्ट किए हो या फिर ब्लूटूथ ईयरफोन यानी कि नेक बैंड कनेक्ट किए हो या फिर ब्लूटूथ स्पीकर साउंड कनेक्ट किए हो एंड उसमें आवाज़ नहीं आ रहा है। सो जैसे कि यहाँ पर मैं ब्लूटूथ ईयरबड्स कनेक्ट किया हूँ बट हमारे ब्लूटूथ ईयरबड्स में आवाज़ नहीं आ रहा है। सो इस तरीके का प्रॉब्लम है, तो कैसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व करोगे चलिए हम आपको बताते हैं। बट उससे पहले अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो आइए यार शुरू करते हैं। देखो दोस्तों, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए यहाँ पर आपको अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करना होगा एंड उसके बाद में ऊपर आपको सर्च पे क्लिक करना होगा और यहाँ पर सिंपली आपको सर्च करना होगा रीसेट। जैसे आप रीसेट सर्च करेंगे तो आपको ऊपर ही रीसेट वाईफाई मोबाइल नेटवर्क्स एंड ब्लूटूथ ये ऑप्शन मिलेगा, आप देख सकते हो। सो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। ध्यान दीजिएगा, आप इसी ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। ओके, जैसा आप क्लिक करेंगे उसके बाद में यहाँ पर गाइज आपको नीचे रीसेट सेटिंग्स पर क्लिक कर देना होगा। अब देखो, इससे आपके फ़ोन से कुछ भी डिलीट नहीं होगा, सिर्फ नेटवर्क सेटिंग रीसेट होगा, ब्लूटूथ रीसेट होगा एंड अगर वहाँ से प्रॉब्लम होगा सॉल्व हो जाएगा एंड आपके ब्लूटूथ में आवाज़ आने लगेगा, राइट। सो यहाँ पर सिंपल आप रीसेट सेटिंग्स पर क्लिक करेंगे, उसके बाद में आप अपना लॉक डालेंगे एंड आप ओके करेंगे और जैसे आप ओके करेंगे यहाँ पर सक्सेसफुली रीसेट हो जाएगा एंड अब यहाँ पर आप दोबारा से अपना ब्लूटूथ यहाँ पर कनेक्ट करेंगे, राइट। सो यहाँ पर मैं यहाँ पे आता हूँ एंड यहाँ पर मैं अपने ब्लूटूथ डिवाइस पे क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पर मैं पेयर पे क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पर हमारा ब्लूटूथ जो है ये हमारे कनेक्ट हो चुका है फ़ोन से एंड अब यहाँ पर मैं सॉन्ग वगैरह कुछ भी प्ले करूँगा तो हमारे दोस्तों ब्लूटूथ में आवाज़ आएगा। इस तरीके से जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। बट इन केस अगर ये करने के बाद भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो फिर इसके लिए आप दोबारा से सेटिंग्स को ओपन करेंगे, उसके बाद में आप नीचे आएंगे और नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको एक एडिशनल सेटिंग्स मिल जाएगी, आप इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में इसमें आपको एक एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे, फिर आप हेयरिंग में आएंगे, यहाँ पर आपको मिल जाएगा ऑडियो बैलेंस। अब यहाँ पर आपके में ऑडियो बैलेंस ऐसे यहाँ पर बीचों बीच में यानी कि बराबर रहना चाहिए। अगर ये ऐसे घटा बढ़ा रहेगा होगा तो क्या होगा कि एक साइड आवाज़ कम आएगा या फिर नहीं आएगा, है ना। सो ये ऑडियो बैलेंस ऐसे होना चाहिए, राइट। सो ऐसे बैलेंस में बीच में ये रहना चाहिए। सो ये आप कर लेना, अगर ऑलरेडी है तो फिर बाय खाना। फिर दोस्तों आप चेक करना आपके ब्लूटूथ ईयरबड्स में, आपके ब्लूटूथ नेक बैंड या ब्लूटूथ स्पीकर में आवाज़ आएगा। बट अगर ये करने के बाद भी आवाज़ नहीं आता है सो फिर आप अपने फ़ोन को एक बार रिबूट कर लेना। वैसे इससे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, बट नहीं होता है तो सिंपल अपने फ़ोन को ऐसे रिबूट कर लो। कुछ फ़ोनों में रिस्टार्ट भी लिखा रहता है ना। सो यहाँ पर जब आप पावर बटन को दबाए रखते हैं तो ऐसा ऑप्शन आता है, तो रिबूट ऐसे करेंगे। अभी आपका फ़ोन स्विच ऑफ होकर एंड स्विच ऑन होगा। तो इस तरीके से जैसे ही आपका फ़ोन रिबूट हो जाता है देन अब दोस्तों आप अपना ब्लूटूथ अपने फ़ोन में कनेक्ट करेंगे। अब दोस्तों आपके ब्लूटूथ डिवाइस में आवाज़ आएगा। सो गाइज, इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो एंड आपके ब्लूटूथ डिवाइस में आवाज़ आने लगेगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करो एंड गाइज चैनल पर पहली बार आए हो तो यार सब्सक्राइब कर लो। चलिए गाइज, हम आपसे मिलेंगे अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।